हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल तवा मसाला। आज मैं आपके लिए एक नेचुरल होम रेमेडीज लेके आई हूँ जिसका नाम है खांसी का काढ़ा। अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी कफ वगैरह हो तो आप ये काढ़ा ज़रूर बना के इस्तेमाल कीजिए। इससे आपकी खांसी कम हो जाएगी और ख़त्म हो जाएगी। आपको कोई भी और दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके लिए हम इंग्रेडिएंट्स देख लें। ये जेठीमध का पाउडर है जो आसानी से आयुर्वेदिक दवा की दुकान से मिल जाता है। ये हल्दी पाउडर और ये पिपली मूल का पाउडर, उसको गुजराती में हम गंठोड़ा पाउडर बोलते हैं। और इसके लिए एक गिलास पानी चाहिए। अब अब हम प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। 3 चम्मच ये जेठीमध का पाउडर लेना है। 2 चम्मच हल्दी पाउडर लेना है और 1 चम्मच ये पिपली मूल का पाउडर लेना है। अब इसके अंदर एक गिलास पूरा भर के पानी डालना है। अच्छी तरह से मिक्स कर देने का। अब उसको उबलने देना। 10-15 मिनट तक इसको उबलने दो। जब तक ये आधा बन जाए तब तक उसको उबलने का। और उसके बाद उसको छान के पीने से 2-3 दिन पूरी खांसी मिट जाती है। कफ या बलगम वाली खांसी हो तो इसमें भी बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। और खास करके ये काढ़ा वसंत ऋतु में बहुत उपयोगी है। इस ऋतु में ज्यादा के ज्यादा तक खांसी कफ बहुत बनता है। जो सेहत के लिए ये काढ़ा पीते हैं तो उसको कफ या खांसी सब मिट जाता है। ये 15 मिनट के बाद ये ऐसा देख सकते हैं आप, आधा हो गया है। अब इसको छान ले। छानने के बाद 2 टाइम सुबह और शाम इतना थोड़ा थोड़ा पीते तो खांसी खत्म हो जाती है। आप जरूर से इसको ट्राई कीजिए और दवा में उपयोग कीजिए। थैंक यू।